नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित और मैं बना रहा हूँ हनुमान जी का एक 3D प्रिंटेड वॉल हैंगिंग लैम्प। फाइनल रिजल्ट देखने के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। पिछली वीडियो में मैंने लैम्प को डिज़ाइन कर लिया था। आज मैंने लैम्प के सारे पार्ट्स प्रिंट कर लिए और अब मैं इसे असेंबल करने वाला हूँ। इन सब चीज़ों को प्रिंट होने में कई कई घंटे लग जाते हैं, तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना और पेज को फॉलो ज़रूर कर लेना। असेंबल करने के लिए मैंने सबसे पहले लैंप पे LED लाइट लगा के कनेक्शन कर दिए और उसके बाद हॉट ग्लू गन से दोनों पार्ट्स को अच्छे से जोड़ दिया और फाइनली हमारा लैंप बनके तैयार है। और फाइनली हमारा लैंप कुछ ऐसा दिखने वाला है। जय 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 धुन सुरपुर में भाई अब लंब के कारण स्वामी कृपा करो और अंतर जामी। जय जय लक्ष्मण प्राण के दाता आतुर होए दुख हरहु।